है सबके, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल गाइस। मेरा नाम है सूरज और आज हम लोग कतर एयरवेज के बारे में बात करने वाले। बेस्ट इंटरनेशनल एयरलाइन कतर एयरवेज अभी अपने कैबिन क्रू को और अपने ग्राउंड स्टाफ को दोबारा दोहा कतर बुला रही है ताकि उनको नए रिक्रूटमेंट स्टार्ट करना है। ध्यान से सुनना, मेरी एक दोस्त है स्पाइस जेट में काम कर रही है। लास्ट ईयर उसका कतर एयरवेज में से ग्राउंड स्टाफ सिलेक्शन हो गया था। उसको एचआर का कॉल आया 2 दिन पहले, तब उसने मुझे कहा कि एक वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि अभी कतर एयरवेज बहुत ही जल्दी नए कैबिन क्रू मेंबर्स और नए ग्राउंड स्टाफ को हायर कर सकती है। तो मेरे दो सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि लड़कों को वो कैबिन क्रू हायर करती है। इंडिया में जो ज्यादातर एयरलाइंस है, इंडिगो मान लो, स्पाइस जेट मान लो, ये सब क्या लड़कियों को हायर करती है। लेकिन कतर एयरवेज एक ऐसा एयरलाइन है जिसमें क्लास 12 के बाद आप एज ए कैबिन क्रू अप्लाई कर सकते हो। आपको सिर्फ 5 क्वालिटीज चाहिए जो इस वीडियो में मैं बात करूंगा। सैलरी पता है आपको कितनी होती है? चलो ग्राउंड स्टाफ के बारे में बात करते हैं। 85,000 इन हैंड आपको सैलरी मिलेगा 6 महीने तक, जब तक आपका ट्रेनिंग रहेगा। 85,000 6 महीने के बाद आपको सैलरी मिलेगा 1 लाख के ऊपर। 1 से 1.5 लाख के बीच में आपका सैलरी रहेगा। मुझे बताओ इंडिया में ऐसा कौन सा जॉब है जो 12 के बाद आपको 85,000 पे करता है? नहीं मिलेगा मेरे भाई। तो आइए बात करते हैं। मैंने पूरा नोट बना के रखा है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए अगर आपको एक कैबिन क्रू बनना है कतर एयरवेज में। अभी से तैयारी आप शुरू कर दो। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है मिनिमम 21 ईयर्स ऑफ एज और मैक्सिमम जो है वो है 30। मतलब 21 के नीचे आप अप्लाई नहीं कर सकते, 30 के ऊपर आप अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरा पॉइंट है हाइट रिक्वायरमेंट। इसमें जेट एयरवेज की तरह कोई मिनिमम हाइट नहीं होता। 212 सेंटीमीटर को दीवार में एक लाइन बना दिया जाएगा, आपको दोनों हाथों से उसको टच करना होगा। इस वक्त आप सोच रहे होंगे कि ये तो बहुत अनफेयर है, लड़के लड़कियों से ज्यादा लंबे होते, दोनों के लिए सेम हाइट रिक्वायरमेंट कैसे हो सकता है? मेरे भाई ध्यान से इस फोटो को देखो। इसमें लड़की ने अपने टिप टो पे खड़े होके उस लाइन को टच किया है। लड़कियों के लिए अपने टिप टो पे खड़ा होना अलाउड है, लेकिन लड़कों को फ्लैट फुट में हमें अपने सीधे पैरों में खड़े होकर ही टच करना पड़ता है। और इतना मुश्किल नहीं है, मैंने भी खुद किया था 2020 में। इतना ज्यादा ऊंचा नहीं होता है, लड़कों की हाइट ज्यादा होती है, तो हम लोग कर लेंगे, डोंट वरी। ठीक है। तीसरा पॉइंट से पहले मैं बताना चाहता हूं, इस वीडियो को जरूर लाइक करो। लाइक करने से मेरे दिल को खुशी मिलती है और आपका भाई अभी आगे बहुत सारी वीडियोस लेके आएगा आपके लिए, तो मोटिवेशन मिलता रहता है। जरूर लाइक करो, तुम्हारे भाई का चैनल है। तीसरा जो पॉइंट है वो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपको मिनिमम क्लास 12 पास करना पड़ेगा, मतलब 10+2। आपको ग्रेजुएशन की जरूरत नहीं है, कोई डिप्लोमा की, कोई सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। एक बात मैं ध्यान से बताता हूं, देखो कोई भी कोर्स करने का जरूरत नहीं है। लोग जाके एयरलाइन इंस्टीट्यूट में कोर्स करते हैं या फिर डिप्लोमा करते हैं। आपको एयरलाइन में अगर काम करना है, ध्यान से सुनना, अपने मम्मी पापा का पैसा बचाओ। खुद तो अभी कमा नहीं रहे हो, इसीलिए तो वीडियो देख रहे हो, है ना? अपने मम्मी पापा का पैसा को बचाओ, क्योंकि 2 लाख रुपए देके एक इंस्टीट्यूट में 1 साल का कोर्स करके होटल में जॉब करने से बेटर है आप खुद से तैयारी करो। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं आपको, खुद से तैयारी करो, खुद से अपने कम्युनिकेशन को इंप्रूव करो, अपने इंग्लिश को इंप्रूव करो। 1 से 2 यूट्यूबर को फॉलो करो, मुझे फॉलो करो, मैं एयरलाइंस के बारे में अपडेट रहता हूं, ये काफी है। जब मैंने काम किया था एयरलाइन में, मैंने कोई भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया था, डायरेक्टली इंटरव्यू दिया था। एक चीज आपको दिखाता हूं, बहुत स्पेशल है मेरे लिए। ये शर्ट आप देखो, ये है मेरा इंडिगो का यूनिफॉर्म। इस पे आप लोगो देख सकते हो। एक टाइम पे मैं ये पहना करता था इंडिगो के लिए, ठीक है? तो ये मेरे पास एक्स्ट्रा पीस था जो बच गया था, क्योंकि हमें यूनिफॉर्म रिटर्न करना होता है ना, तो ये मेरे पास अंदर बच गया था, तो मैंने सोचा आपसे शेयर करूं इस वीडियो में। बहुत ही अच्छी मेमोरी है मेरे इंडिगो के साथ। तो वो ये ना, वंस ए कैबिन क्रू ऑलवेज ए कैबिन क्रू। एक बार आप एविएशन में काम करोगे ना, तो मेरे भाई हमेशा काम करोगे। तीसरे पॉइंट में आते हैं, आइए, की है फ्लुएंसी इन स्पोकन एंड रिटन इंग्लिश। जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूं कि अपने इंग्लिश पे काम करो, सबसे ज्यादा यही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इसके अलावा कोई एडिशनल लैंग्वेज आती है, फ्रेंच, जर्मन, अरबिक कुछ भी आती है, तो अपने सीवी पे उसको मेंशन करो, वो आपके लिए एक एडिशनल बेनिफिट होगा। अगर नहीं आती तो इंग्लिश पे ऐसा जोर बनाओ ना कि जब भी आप अपना इंट्रोडक्शन दो, एचआर इंप्रेस हो जाए। 5वां पॉइंट ये है ना कि देखो, अगर आपको कोई भी डाउट होता है एयरलाइंस के बारे में, आपका भाई का इंस्टाग्राम आईडी इसीलिए तो है ताकि मैं आपके डाउट्स क्लियर करूं। जितना भी मुझसे होता है मैं रिप्लाई कर देता हूं। जो भी डाउट से लेके आ जाओ, इंस्टाग्राम पे बातें करते हैं, आपके डाउट को क्लियर कर दूंगा जितना होता है मुझसे। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एबिलिटी टू अडॉप्ट एंड वर्क इन ए मल्टीनेशनल टीम। आपको पता है कतर एयरवेज में 160 कंट्रीज के लोग काम करते हैं साथ में।
मतलब मैं इंडिया से जा रहा हूँ, मेरा जो रूममेट होगा वहां पे जो फ्लैट में रहेगा वो ऑस्ट्रेलिया का हो सकता है, यूरोप का हो सकता है, 160 अलग अलग कंट्री के लोग आते हैं। तो आपको मल्टीनेशनल टीम में कैसे काम करते हैं अलग अलग लोगों के साथ, ये थोड़ा एडप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और मेरा मानना है ना, बहुत सारी चीज सीखते हो। हमेशा हम लोग जैसे इंडिया में दाल भात खाते हैं, सब्जी खाते हैं, बाहर के लोग इतना नहीं खाते, वो लोग सैंडविच खाते हैं, सलाद खाते हैं, अलग अलग तरीके की चीजें खाते हैं जो हम लोग इंडिया में नहीं खाते। अब जब बाहर जाओगे ना, आपको जो एकोमोडेशन है वो कंपनी की तरफ से फ्री में मिलेगा। मतलब एकोमोडेशन का मतलब होता है आपको रूम दिया जाएगा फ्री में, आपको जो खाने पीने का पैसा है या बाहर जाके शॉपिंग करना है, कपड़े खरीदने हैं, घर में पैसा भेजना है, उसका पैसा आपको बस देना पड़ेगा। बाकी रहने का जो पैसा है वो आपको कंपनी मिलेगा, और शायद एक टाइम का मील जब आप ऑफिस में रहोगे वो भी कतर एयरवेज पे करेगा। और क्या चाहिए आपको? सबसे ज्यादा खर्चा क्या होता है रहने में, एक फॉरेन कंट्री में जाके रहने में, चाहे ग्राउंड स्टाफ बन के जाओ या कैबिन क्रू बन के जाओ, कतर एयरवेज आपको अकोमोडेशन देती है। रूम के बारे में बात करते हैं, आपको अपना पर्सनल रूम मिलेगा, लेकिन जो किचन है ना, वो किचन आपको 2 से 3 लोगों के साथ शेयर करना पड़ सकता है। जो लिविंग रूम है जहाँ पे टीवी रहेगा वो भी शेयर करना पड़ सकता है, ठीक है। लास्ट पॉइंट जो है वो है विलिंगनेस टू रिलोकेट टू दोहा कतर। मतलब आपका एक बार सिलेक्शन हो जाए तो आपको दोहा कतर में रिलोकेट करना पड़ेगा, ठीक है। 5 पॉइंट मैंने आपको बताया। सबसे पहला था एज रिक्वायरमेंट, हाइट रिक्वायरमेंट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, कोई कोर्सेज की जरूरत नहीं है इंस्टीट्यूट से, फ्लुएंसी इन इंग्लिश, एबिलिटी टू अडॉप्ट। ये 5 पॉइंट अगर आपके अंदर है, बहुत आसान से पॉइंट है, तो आप कतर एयरवेज में अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको डाउट होता है, आपके भाई का इंस्टाग्राम आईडी है, कभी भी डाउट होता है जितना मुझसे होगा मैं रिप्लाई कर दूंगा। आ जाओ मेरे भाई। टिल द नेक्स्ट वीडियो। मेरा नाम है सूरज देवनाथ, बहुत सारे वीडियोस लेके आने वाला हूं मैं आगे। सब्सक्राइब करो चैनल को, मम्मी पापा से प्यार करो और जिंदगी में हार मत मानना। टेक केयर, बाय बाय, स्टे सेफ। with